हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फ्रॉम गुफरान ऑटो केयर। फ्रेंड्स, अपने पास ये फोर्ड इको स्पोर्ट है, स्मार्ट की है पुश बटन। तो गाड़ी पिछले 10 दिनों से खड़ी है और जिनकी गाड़ी है उनका कहना है कि गाड़ी हम लाख खड़ी करे थे, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं। तो हमने पूरी गाड़ी की फ्यूज़ वगैरह सब चेक कर लिया, उधर से गाड़ी खोल के पूरी वायरिंग चेक कर ली। यहाँ से वायरिंग लूम दिखाता हूँ मैं आपको, बिल्कुल फ्रेश है एकदम। और ये हमारा ये ड्राइवर साइड की सीट के नीचे इसका स्मार्ट की मॉड्यूल होता है। अभी हम इसको खोल के देखते हैं कहीं पानी वगैरह तो नहीं चले गया। सीट हमने यहाँ से खोली हुई है और इग्निशन भी नहीं आ रहा इसमें। बाकी हमने चाबी चेक करी, चाबी एकदम प्रॉपर काम कर रही है। तो अभी हम इसको खोल के फिर देखते हैं गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। इग्निशन ऑन कर रहे हैं तो इग्निशन भी ऑन नहीं हो रहा। तो यहाँ से खोलने के बाद हम आपको उसका फॉल्ट अगर हमें मिला तो हम आपको दिखाते हैं। ये इसकी पूरी वायरिंग यहाँ से यहाँ तो इग्निशन वाली सब कटी है। ये अपना इसका फोमो को है स्मार्ट की मॉड्यूल। तो अब देखिए यहाँ पे हमें इसका फॉल्ट मिला है। अब हम इसकी वायरिंग बना के, ये सबसे मेन होता है, ये फिर होता है बहुत ख़राब होता है, ये खराब भी होता है, दिक्कत भी होता है और महंगा बहुत होता है दादा। ये बहुत महंगा, 30-40 हज़ार रुपये का है ये। तो चलिए हम इसकी वायरिंग जोड़ के फिर इग्निशन ऑन करके आपको दिखाते हैं। अभी आप देखिए लगभग यहाँ पे जो वायरिंग कटी थी पूरी बना दी है हमने। अभी हम इसमें कपलर में चेक कर रहे हैं। कपलर में तो इसको बहुत ध्यान से हमें देखना पड़ता है, क्योंकि वो कपलर की भी कहीं साइड से पीने तो निकली या पीने से के पास से कोई वायरिंग तो नहीं कटी। तो जो हमारा पहले वाला कपलर है, ये हम कपलर देखा है तो इसमें बिल्कुल पिन के पास से वायरिंग छिली रही हल्की सी। तो ये यहाँ से देखिए, तो यहाँ से डाउट है हमें कि वायरिंग कुछ दिन चल के ब्रेक ना हो जाए वायरिंग। तो अभी देखते हैं, इसका भी कुछ सॉल्यूशन करते हैं, फिर हम अपना मॉड्यूल लगा के फिटिंग हम बाद में करेंगे। फिर बैटरी लगा गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं, जैसे रहता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये लगाई हमने यहाँ पे बैटरी और अब करते हैं इग्निशन ऑन। ये तो भैया ये इग्निशन ऑन हो गया हमारा। अब यहाँ से करते हैं उसको। वो निकले हैं जब क्यों हमारे थोड़ी हैं।